तो आज हम देखने वाले हैं चूहे ने हमारी केबल को काट लिया था और उसको दो भाग में टुकड़े कर दिए थे। तो इसे हम आज जॉइंट बनाना सीखेंगे। किस तरह से हम इसमें जॉइंट बनाएंगे और इसको चला के भी देखेंगे। इसके लिए हमें चाहिए एक कटर वायर काटने के लिए और छीलने के लिए, और इसमें एक पेंचिस लगेगा और हमको एक टेप रोल लगेगा। तो चलो हम फटाफट पहले वायर को छील लेते हैं। तो दोस्तों हमने दोनों ही वायर को बारी बारी से छील लिया है और अच्छी तरह से साफ भी कर लिया है। अब हम इसमें ध्यान रहे कि जो कलर का हमारा एक वायर है, दूसरा वायर भी उसी कलर का होना चाहिए। वायर को अच्छी तरह से ट्विस्ट करेंगे और पेंचिस की सहायता से भी आप चाहो तो अच्छे से टाइट कर सकते हैं। और इसमें अच्छी तरह से फिर ट्विस्ट करने के बाद टेप रोल से जॉइंट को टाइट कर देंगे। ये अच्छी तरह से हमने टेप लगा दिया है। अब हम दूसरा वायर लेंगे और उसे भी कलर मैचिंग के साथ में अच्छे से ट्विस्ट करके जोड़ देंगे। इसमें भी अच्छी तरह से हम अब टेप लगा देते हैं। ध्यान रहे दोस्तों, ज्वाइंट करते समय पहला ज्वाइंट अच्छी तरह से लगा होना चाहिए और जो दूसरा ज्वाइंट बना रहे वो भी इस तरह से आपको टेप लगानी है ताकि दोनों ज्वाइंट आपस में मिले नहीं तो शॉर्ट सर्किट हो सकता है। टेप अच्छी तरह से लगाए, कंजूसी ना करे। दूसरा ज्वाइंट भी हमारा बन चुका है। अब हम
तीसरा जॉइंट बनाएंगे। इसे भी हम अच्छी तरह से ट्विस्ट करके जोड़ देंगे। अब इस जॉइंट को भी हम अच्छी तरह से टेप लगा देंगे। तो दोस्तों हमने तीनों में अच्छी तरह से टेप लगा दिया है और जॉइंट हमारे मजबूत बन चुके हैं। अब हम इसके ऊपर से एक और बार तीनों के साथ में टेप अच्छी तरह से लगा देंगे। यह हमारी कंप्यूटर की केबल थी जिसे चूहे ने काट लिया था, तो हमने अब इसे भी ठीक कर लिया है और इसे हम यूज़ भी कर सकते हैं हमारे मॉनिटर या सीपीयू में लगाकर। तो दोस्तों चलो हम टेस्टिंग करते हैं। हमने वायर प्लग में लगा दिया है और मॉनिटर में भी सेट कर दिया है। अब हम चालू करके देखते हैं। देखो हमारा मॉनिटर ऑन हो गया। तो हमारा काम जो हमने जॉइंट बनाया था सक्सेसफुली हमारा जॉइंट बन चुका है। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।